ज्ञानी जी जय श्री राम। ज्ञानी जी आपको काम सीखना पड़ेगा पहले। ये सापट जो है आपकी छोटी लग गई है, छोटी होने की वजह से देखो ये यहाँ टकरा रही है। देखो ये देख रहा बोल्ट, और ये देखो सापट के बोल्ट के मत्थे कैसे हो गए, मत्थे घिस करके ऐसे हो गए। देखो ये टकराने की वजह से, क्योंकि ये सापट आपकी आधा पौन इंची छोटी हो गई है, और इसी वजह से आपकी इधर बैक साइड में ये मप में ये देखो ये गैप आ गया आधा इंची। यही गैप आया कि सापट आपकी वो हल्की सी छोटी हो गई है। इसमें आपके कोई सेंटोल नहीं टूटे हैं, बस आपका वो हुआ है और आपने खाली वो करके साथ को परेशान कर दिया। और मिस्त्री को पहले आप काम समझा करो, काम हुआ क्या है। ये है काम, ये आपने सापट बनवाई है ना, ये तो ये सापट हल्की सी छोटी बन गई है, और इस कारण ये बोल्ट के ऊपर टकरा भी रहे हैं। वहाँ पे खट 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 आवाज़ भी कर रहे होंगे। ये जो उस्ताद को भी बाद में कहेंगे आवाज़ आ रही कहीं की काय की आ रही है, तो मैंने ये आवाज़ का समाधान भी आपके कर दिया कि आवाज़ ये आ रही है। ठीक है महाराज, जय श्री राम।